हाल ही में सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली फिल्म कुंग फू योगा एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसमें जाने माने एक्शन स्टार जैकी चैन के साथ साथ बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद, बॉलीवुड एक्ट्रेस दिशा पटानी व अमायरा दस्तूर मुख्य किरदार में नजर आ रहे हैं। फिल्म को लेकर लोगों के बीच जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है। वहीं अपनी इस फिल्म के रिलीज से पहले इसके प्रमोशन के लिए बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद और अमायरा दस्तूर दिल्ली पहुंचे थे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस दौरान इन दोनों ने फिल्म के अपने अनुभवों को लोगों के साथ साझा किया। दोनों ने बताया कि फिल्म की शूटिंग के दौरान जैकी चैन भारतीय भाषा को सीखने के लिए काफी उत्सुक रहते थे। वहीं एक दिन उन्हें भारतीय भाषा सिखाने की जिम्मेदारी दी गई अमायरा दस्तूर को। अमायरा ने इस दौरान जैकी को ऐसे ऐसे शब्द सिखाए जिनका आपके लिए अंदाजा लगाना मुश्किल है, और ये शब्द सीखने के बाद जब जैकी ने इन शब्दों का इस्तेमाल सोनू के सामने किया तो जैकी के मुंह से ये शब्द सुनने के बाद उनका मुंह खुला का खुला रह गया। खैर, ये सब फिल्म के दौरान मस्ती मजाक का ही हिस्सा रहा। नेक्स्ट 9 न्यूज रूम की रिपोर्ट।